हेलो गाइस, आप देख रहे हैं गॉसिप टाउन और मैं हूं आपके साथ कृतिका। नाना पाटेकर अपनी फिल्म द वैक्सीन वॉर को लेकर एक बार फिर से सुर्खियों में आ गए हैं। द वैक्सीन वॉर जल्द ही रिलीज होने वाली है, इसका ट्रेलर रिलीज हो गया है और इसी बीच नाना पाटेकर काफी ज्यादा सुर्खियां बटोरते नजर आ रहे हैं। आपको बताना चाहती हूं कि नाना पाटेकर का अब छलक गया है दर्द। जी हां, जहां नाना पाटेकर ने शाहरुख खान और उनकी फिल्म जवान पर तंज कसा, वही अब नाना का भरी महफिल में दर्द भी छलका है। दरअसल हम सब जानते हैं कि नाना पाटेकर ने बहुत अच्छा किरदार निभाया था वेलकम और वेलकम टू में, पर अब वेलकम टू द जंगल का एक नया पार्ट आ रहा है, वेलकम थ्री आ रही है जिसका नाम है वेलकम टू द जंगल। इस फिल्म के ट्रेलर में नाना पाटेकर नजर नहीं आए और माना जा रहा है कि नाना पाटेकर फिल्म में नहीं है। तो ऐसे में द वैक्सीन वॉर के ट्रेलर लॉन्च पर नाना से कर लिया गया सवाल कि सर, आप तो इस फिल्म में दिख ही नहीं रहे, आप ये फिल्म क्यों नहीं कर रहे हैं। तो ऐसे में नाना पाटेकर ने साफ शब्दों में कहा कि उन्हें इस फिल्म के लिए अप्रोच नहीं किया गया। अब लगता है फिल्म के डायरेक्टर्स को लगता है कि हम पुराने हो चुके हैं। हालांकि जो नाना पाटेकर है उन्होंने ये भी कहा कि जो विवेक अग्निहोत्री है जिन्होंने मुझे द वैक्सीन वॉर में कास्ट किया है, उन्हें नहीं लगता कि मैं पुराना हो गया हूँ। लेकिन वेलकम के जो डायरेक्टर है उन्हें लगने लगा है कि मैं अब पुराना हो गया हूँ। तो सिंपल सी बात है कि उन्होंने मुझे नहीं लिया, मुझे अप्रोच नहीं किया, मैं तो काम करना चाहता था। उनको ये सोचना चाहिए था जो अच्छा काम करेगा उसे लेना चाहिए, पर उन्होंने मुझे इस फिल्म में नहीं लिया है। नाना ने साफ कहा कि उनकी बहुत यादें जुड़ी है वेलकम और वेलकम टू से, क्योंकि ये दोनों फिल्में ही उनके दिल के बहुत करीब रही है। जो उनका किरदार था वो उनके लिए बहुत ही ज्यादा शानदार रहा। उस फिल्म में उन्होंने शेट्टी भाई का रोल निभाया था और बहुत ही एक अलग ही अंदाज में उन्होंने जान फूंक दी थी और उनके किरदार को काफी पसंद भी किया गया था। हालांकि फैंस भी काफी निराश है कि नाना पाटेकर वेलकम टू द जंगल यानी कि वेलकम के थर्ड पार्ट में क्यों नजर नहीं आएंगे। बहरहाल गाइस, इस पर आपकी क्या राय है आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए। इस वीडियो में इतना ही, देखते रहिए गॉसिप टाउन।